सब्सक्राइब कीजिए अपने अभिट्रिक्स चैनल को और देखिए टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले। जियो के फ़ोन का रिव्यू हम अपने चैनल पर लेकर आएंगे। तो सबसे पहले कोशिश की है हमने आपके लिए लाने की इस वीडियो को। दोस्तों 2000 mAh की बैटरी के साथ ये फ़ोन मिलता है। छोटा फ़ोन है, 2000 mAh की बैटरी काफ़ी है इस फ़ोन के लिए, जो इसे एक अच्छा बैकअप देगी। ड्यूल सिम फ़ोन है दोस्तों, ये जैसा कि कई वीडियो में कहा गया है कि सिंगल सिम फ़ोन होगा, नहीं, ये ड्यूल सिम फ़ोन है और एक 4G स्लॉट है इसके अंदर और एक 2G स्लॉट है। दोस्तों इसके अंदर माइक्रो SD कार्ड भी है, जो इसको हम कार्ड भी कनेक्ट, इसमें माइक्रो SD कार्ड लगाकर कनेक्ट कर सकते हैं, म्यूजिक सुन सकते हैं, अपने पर्सनल म्यूजिक सेव कर सकते हैं, फाइलें मेल सेव कर सकते हैं अपने। और दोस्तों जैसे एक छोटा फ़ोन, देखने में छोटा फ़ोन है पर फीचर्स इसमें काफ़ी बहुत एडवांस फीचर के साथ ये फ़ोन मार्केट में आया है और इसके लिए मैंने पहले वीडियो बनाई हुई है, इनमें भी डिस्कस किया हुआ है। आइए दोस्तों अब हम इस फ़ोन को ऑन करके देखते हैं। एक सिम हमने इसके अंदर जियो का डाला हुआ है और दोस्तों जैसे ही फ़ोन ऑन हुआ और इसमें लिखा आता है जियो डिजिटल लाइफ। और ये जो काई ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइफ का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है। दोस्तों इसके अंदर अभी जो है हमने सिम डाला था तो इसके अंदर अब 4G के नेटवर्क आ चुके हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए। आइए देखते हैं मेन्यू में जाकर इसके अंदर क्या क्या ऑप्शन दिए गए हैं। दोस्तों फ़ोन के अंदर कैलेंडर है, कैमरा है, कॉन्टैक्ट्स हैं, मैसेज, क्लॉक, म्यूजिक है, इंटरनेट जो कि इसका अपने इसके अंदर एक पर्सनल ब्राउजर भी दिया गया है, वीडियो और FM भी दिया गया है, ईमेल ऑप्शन भी इसके अंदर दिया गया है। आइए अब हम सेटिंग में जाते हैं और देखते हैं इसके अंदर के, और जिसमें है एयरप्लेन मोड, वाईफाई, और इसके वाईफाई शेयरिंग ऑप्शन में हम जाकर देखते हैं क्या हॉटस्पॉट अवेलेबल है। ब्लूटूथ है इसके अंदर, सिम मैनेजर है, नेट डाटा कॉल सेटिंग, फुल इंटरनेट सेटिंग, इंटरनेट सेटिंग में, और आइए इंटरनेट सेटिंग में जाते हैं। ये आ गया है हमारा जियो सिम 4G फर्स्ट सिम में है, जो वाईफाई हॉटस्पॉट शेयरिंग ऑप्शन इसके अंदर अवेलेबल है और इस फोन से आप हॉटस्पॉट शेयर करके अपने दो साथ भी नेट चला सकते हैं। दोस्तों 3.5 इंच स्क्रीन के साथ ये फ़ोन आता है और जो जैसे कि एक छोटा फ़ोन है और हॉटस्पॉट फैसिलिटी इसके अंदर अवेलेबल है। तो अगर हम इसको लेते हैं तो इजीली कनेक्ट कर अपने लैपटॉप और अदर फ़ोन के साथ भी हम इससे इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अपने व्यूज़ जरूर शेयर करिए, आपको यह फ़ोन अच्छा लगा, और इसको फ़ोन को हम कैसे खरीद सकते हैं इसकी जानकारी अब हम आपको बताते हैं। दोस्तों यह फ़ोन 15 अगस्त से वीटा मोड में उपलब्ध होगा। वीटा मोड से हमारा मतलब है यह फ़ोन जियो के कर्मचारियों के लिए होगा, जो कि इसे वीटा के तौर पर टेस्ट करेंगे और अपना फीडबैक देंगे। और उसके बाद, और दोस्तों बाद में यह फ़ोन सभी के लिए अवेलेबल होगा, जो कि 24 अगस्त से आप इसको खरीद सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन जियो की साइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करने होंगे और उसके बाद 1500 रुपये आपको जियो के अपने नज़दीकी डिजिटल स्टोर में जाकर ID देने के साथ साथ 1500 रुपये देने होंगे। उसके बाद यह आपको फ़ोन मिलेगा और 3 साल तक इस फ़ोन को आप अपने पास रख सकते हैं और उसके बाद अगर आप चाहते हैं तो अपने 1500 रुपये वापस लेकर जियो का फ़ोन यह वापस कर सकते हैं। आपको यह फ़ोन आगे चलाना है तो 1500 रुपये को भूल जाइए और फ़ोन के साथ साथ फ्री नेट का मजा लेते रहिए। दोस्तों अगली ऐसी खास वीडियो के साथ जरूर मिलेंगे। हमारा चैनल लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर देना और मैं अपने सभी फ्रेंड्स को कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।